औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम एवरीवन। आज की वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं मिलिट्री इंजीनियरिंग सर्विस के टेस्ट से रिलेटेड सिलेबस के बारे में, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह मैंने खुद मिलिट्री इंजीनियरिंग सर्विस का लोअर डिवीज़न का टेस्ट भी पास किया हुआ है और इंटरव्यू भी क्लियर किया हुआ है। टाइपिंग टेस्ट, इंटरव्यू, ये सारे स्टेप मैंने अल्हम्दुलिल्लाह क्लियर किए हुए हैं। तो मैं चाहता हूँ मेरे इस एक्सपीरियंस का फ़ायदा आपको भी हो, ताकि आपको भी पता चल सके कि किस टाइप का पेपर आता है, पैटर्न कौन सा होता है, उसके बाद रिज़ल्ट कितने दिनों के बाद आता है, फिर इंटरव्यू में क्या क्या सवाल पूछे जाते हैं, टाइपिंग टेस्ट क्या होता है, इस तरह से लिया जाता है। तो मैं आपको बताता चलूँ इसका सिलेबस जो होता है जनरल होता है, यानी कि पाक स्टडी, उसके बाद इस्लामिक स्टडी, इंग्लिश और जनरल नॉलेज, और जो होता है जॉब रिलेटेड, ये होता है इसका सिलेबस। फिर बात आती है कि क्या जो नॉन मुस्लिम हैं उनका क्या होगा। जो नॉन मुस्लिम होते हैं उनका इस्लामिक स्टडी का जो होता है एग्ज़ाम नहीं होता, उसको वो निगलेक्ट कर देते हैं, इग्नोर कर देते हैं, यानी उसको स्किप कर देना होता है उन्होंने, बाकी रिज़ल्ट बनता है। फिर जो है आपका रिज़ल्ट कब आएगा। जो आपका रिज़ल्ट है, जिस तरह बाकी पोस्टों के ऊपर रिज़ल्ट आता है बन के कि वेबसाइट पे आ गया आपके 50 में से इतने नंबर। तो मैं आपको ये भी बता दूं कि जो आपका पेपर होता है ना, वो 50 MCQs का होता है। 50 MCQ, 50 और 10 60 MCQs का पेपर होता है। तो आपका इस टाइप का कोई ये रिज़ल्ट नहीं आता, बल्कि शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट्स को मैसेज या कॉल्स के ज़रिए इन्फॉर्म किया जाता है विद इन 1 मंथ। जो खुश किस्मत जो कैंडिडेट्स होते हैं उनको कॉल्स आती हैं या इन्फॉर्म किया जाता है इनबॉक्स के ज़रिए। फिर उनका होता है इंटरव्यू। अब इंटरव्यू के अंदर जो होता है कौन कौन से सवाल पूछे जाते हैं। अब इंटरव्यू से पहले क्या होता है, इंटरव्यू से पहले अगर आपने क्लरिकल के लिए किया हुआ है अप्लाई, तो आपका टाइपिंग टेस्ट होता है। और वो टाइपिंग टेस्ट जो होता है वो आपका ये टाइपिंग मास्टर पे नहीं होता, क्योंकि अक्सर लोग टाइपिंग मास्टर पे के ऊपर तैयारी करके जाते हैं और आगे वो किसी और पे लेते हैं। तो मैं आपको बता दूं, जो टेस्ट लेते हैं वो जो आपका MS वर्ड है ना, इसी के ऊपर एक लेटर टाइप करवाते हैं। वो लेटर बना के देते हैं जिसके ऊपर मुकम्मल कीज यूज़ होती हैं। वो मुकम्मल हमने एक लेटर बना के उनको विद इन 5 मिनट या 7 मिनट के अंदर बना के देना होता है। वो लेटर इस तरह हो गया, लेटर टाइप करने के बाद यानी हमने टाइपिंग कर ली, वो हमारा लेटर जो परफॉर्मेंस है वो निकाल के आगे सेंड कर देंगे जो इंटरव्यू लेने वाले। फिर हम आगे लाइन में लग के इंटरव्यू के लिए जाते हैं। तो इंटरव्यू के अंदर कोई भी सवाल नहीं होता, सिर्फ जाते साथ आपसे पूछेंगे आपका नाम क्या है, इंट्रोडक्शन कराओ। आपने अपना इंट्रोडक्शन करवा दिया, उसके बाद पूछेंगे कि आप यहाँ इस पोस्ट में आना क्यों चाहते हैं। आपने बता दिया मेरी ये वजूहात है, मैं गरीब हूँ या मुझे ये जॉब पसंद है, जो भी है आपने अपने तरीके से बता दिया। यही सवाल पूछेंगे। उसके बाद अगर उनको अच्छा लगता है तो आपको कहेंगे वेल एंड गुड, अगर आपको अच्छा नहीं लगता तो आप कहेंगे बेटा अगली बार ट्राई करो, या आप जिस तरह का आपने उनको बताया उसी के मुताबिक वो आपको जवाब दे देंगे। आपको वहीं पता चल जाएगा कि आपकी जॉब हुई है या नहीं हुई। तो इस तरह इसका प्रोसेस है। जो नॉन मुस्लिम है उनकी इस्लामिक स्टडी नहीं होगी। बाकी जो टेस्ट होता है ये कंप्यूटर के ऊपर नहीं होता, ये रिटन टेस्ट होता है। और बाकी कोई मुश्किल वाली बात नहीं, बिल्कुल आसान और सिंपल सा होता है। इसमें मैथमेटिक का पोर्शन नहीं होता। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको जो जितने भी सवाल थे वो सारे दूर हो गए हैं। अगर कोई भी रहता है तो वो इनबॉक्स में जाके पूछ सकते हैं सवाल। अल्लाह हाफ़िज़।